इस वीडियो में बात करें दोस्तों, देख सकते हैं आप पास हीरो की स्प्लेंडर बाइक है। इसके इंजन से बहुत बुरी तरीके से आवाज़ आ रही है, बहुत ज़्यादा बुरी है दोस्तों। देखो अभी आपको हम बाइक को स्टार्ट करके दिखा रहे हैं। पहले हम आपको आवाज़ सुनाएंगे, फिर उसके बाद हम इंजन खोलेंगे दोस्तों। देख सकते हैं अभी आपको हम बताएंगे किस चीज़ की दिक्कत है। तो देख सकते हैं बाइक स्टार्ट हो चुकी है, ये देखें आवाज़ सुनिए। आपने आवाज़ सुन ली दोस्तों। चलो आपको हम बता रहे हैं किस चीज़ की आवाज़ आ रही है। जो क्रैंक होती है, देखो अभी आपको हम दिखाएंगे, ये देख सकते हैं। जो इसकी कनेक्टिंग रोड होती है, देख सकते हैं आप, इस तरीके से ये आवाज़ करती है। देख सकते हैं उसमें खड़ी चाल है, ये देखें। ये खड़ी चाल नहीं होना चाहिए। और इसके जो मेन बैरिंग है ये भी ख़राब है, जो साइड साइड में लगे हैं। तो दोस्तों इस चीज़ की आवाज़ आ रही है। मैंने फुल इंजन खोल दिया इसका दोस्तों। देख सकते हैं जो इसकी क्रैंक है, क्रैंक की मेन बैरिंग और कनेक्टिंग रोड दूसरी लगवाएंगे दोस्तों। देख सकते हैं इस चीज़ की आवाज़। वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, शेयर करें दोस्तों। इसी वीडियो के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहना।